आज हम लोग दिल्ली को हम जा रहे हैं दिल्ली जा रहे हैं। तमाम जो पदाधिकारी हैं वो यहाँ मांग के लिए जा रहे हैं। उन्होंने यहाँ पर जाम हमारे कल किसानों से बात करेंगे क्या समस्याएं हैं और किस लिए आपने आंदोलन किया है। हमने कोई पहले तो जाम नहीं लगाया है, ये प्रशासन की व्यवस्था है। प्रशासन ने हमको रोका है। हम शांतिपूर्ण तरीके से दिल्ली जाना चाहते हैं। हमारी जो मांगे हैं वो किसान हित की हैं, इस देश के हित की मांगे हैं। हम जी तोड़ मेहनत करते हैं, हमारी मूल्य का उपज का मूल्य नहीं मिलता है। हमारी मांगे हैं 60 साल का किसान होने के बाद कुछ नहीं कर सकता, उसके पास रोजी का कोई साधन नहीं रहता, उसे 5,000 रुपए पेंशन मिलनी चाहिए। हमारी मांगे हैं। जो लाठीचार्ज हुआ है किसानों पे, क्या वो उसको लेकर भी नाराजगी है आपकी? हाँ, हमारे ऊपर नाराजगी है। हम देश के अन्नदाता हैं, हम देश को पैदा करके खिलाते हैं, उसके बाद हमारी उत्पीड़न कर रही है सरकार। हमारे शांति प्रिय दंगे में हमें मारा पीटा जा रहा है, हमारे ऊपर आंसू गैस के गोले छोड़े गए, बैटर कानून की बौछार की गई, हमारे ऊपर लाठियां बरसाई गई, हमारे ऊपर पुलिस वालों ने पत्थर मारे और हमारे किसान निर्दोष। क्या पत्थर मारने से नाराज है? आप कहाँ तक जाने की है आपकी योजना? दिल्ली हमारी जंतर मंतर पे पहुंचने की हमारी योजना है। प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन देंगे। बल्कि जो इन्होंने हमारे साथ करी है